अस्सलाम वालेकुम जी। वेखो पंजाब चैनल ते तुहानूं सब नूं जी आयां नूं जी, जिउंदे वसदे रवो। एक आसान जिहा टोटका तुहानूं देण लगा वां कि जिन्हां लोकां नूं गोता लग जांदा है खंघ दा, अचानक जिहड़ी खंघ शुरू हो जाती है या वैसे तुहानूं हुंदी है भी खंघ, ਉਹਦਾ आराम नहीं होंदा पिया, ऐसा गोता शदीद लगदा है कई वारी कि बंदा बार बार खंघी जांदा है बंदे कई पार हो जाते हैं ना। कई बंदे यकीन करो ऐसे गोते ना खंघ ना पार हो जाते हैं, पूरे हो जाते हैं। वो तुहानूं आसान जिहा टोटका देन लगा, तुसीं उसे वेले फौरी करना, फौरी अल्लाह दे हुक्म नाल खंघ तुहाडी जिहड़े खलो जाएगी तो गोता भी खलो जाएगा। करना तुसीं ये कि जदों बहुत ज़्यादा तुहानूं खंघ हो रही है तो चीनी लैनी है, खंड थोड़ी देर तली ते रखी, उहनूं फक्का मार लेना तुसीं। उसे वेले ही तुसीं वेखना साडा अजमूदा जे सब दा इंशाअल्लाह ताला तुहाडी खंघ गोता उसे वेले ही खलो जाएगा, आराम आ जाएगा तुहानूं। आसान टोटका, उम्मीद है तुहानूं पसंद आएगा। करके तुसीं वेखो, यकीन नहीं होंदा तो बेशक करके वेखो, अल्लाह पाक करम कर देगा उस वेले। तो शेयर करो ताकि होर लोगों का भी भला होए। तो साडा चैनल वेखो पंजाब नूं मुहब्बतां दो, सबसक्राइब करो, वीडियो नूं भी लाइक करया करो। तुहाडी जिहड़ियां मुहब्बतां ने वो सिर मत्थे ते साडे। ते अपना बहुत सारा ख्याल रखो, रब राखा जी।